नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हेल्थ टेक पे। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कोरेक्स टी सिरप के बारे में। इस सिरप का क्या काम है, इसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान हैं, फ्रेंड्स पूरी जानकारी देंगे। कृपया वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो फ्रेंड्स, इससे पहले आपसे बता दें कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि दवाओं के बारे में आपको जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं कोरेक्स टी सिरप के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके कंटेंट के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसमें ट्राइक्लोलिडीन हाइड्रोक्लोराइड और कोडेइन फॉस्फेट होता है। फ्रेंड्स, ये 100 ml की पैकिंग आती है और ये फ्रीजर फार्मा के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इसके मार्केट प्राइस की। तो फ्रेंड्स, इसकी MRP 101 रुपये है। और फ्रेंड्स, बात करते हैं इसको कहाँ यूज किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये एलर्जी और सूखी खांसी को ठीक करने में बहुत ही मददगार साबित होता है। बहुत ही जल्दी ये खांसी को ठीक कर देता है। बहुत ही अच्छी प्रोडक्ट है। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं इसको किस तरह से यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड्स, इसका नॉर्मल एडल्ट डोज 5 ml 4 टाइम ले सकते हैं। इस सिरप को लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श जरूर ले लें, क्योंकि फ्रेंड्स डोज अलग अलग उम्र के हिसाब से होता है। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, वैसे तो इसके कोई खास साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन अगर आपको इसमें मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो इस सिरप को लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें। फ्रेंड्स, इसके साइड इफ़ेक्ट जैसे शरीर में आलस आना, नींद आना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। तो इसलिए इस सिरप को लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श जरूर ले लें। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी कोरेक्स टी सिरप के बारे में। वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।